بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے اس لیکچر میں جو ہم ڈسکس کریں گے وہ چیپٹر نمبر 6 ایکسرسائز 6.5 ٹرگنومیٹرک سبسٹیٹیوشن, اور آج کا یہ ہمارا لیکچر نمبر 3 ہے. اس سے پہلے ہم نے لیکچر نمبر 1 اور لیکچر نمبر 2 کور کیا ہوا ہے, تو جن اسٹوڈنٹ نے لیکچر 1 اور لیکچر 2 نہیں دیکھا ہے تو میں ان سے پہلے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ لیکچر 1 اور لیکچر نمبر 2 دیکھے تاکہ آپ کو ایک ترتیب سے سمجھ میں آئے گا. تو اسٹارٹ کرتے ہیں آج کا اپنا لیکچر, لیکچر نمبر 3. اور اگر آپ یوٹیوب ویورز ہیں تو میں آپ سے ایک اور ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے لائک کر دیا کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی مزید ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے. اگر آپ کو اس ایکسرسائز میں کوئی ایشو ہے تو وہ آپ مجھ سے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اس لیکچر میں جو ہم کوسچن ڈسکس کریں گے وہ دو کوسچن, کوسچن نمبر 7 اینڈ کوسچن نمبر 10. یہ ٹیبل میں آپ کو لاسٹ دو لیکچر میں سمجھایا تھا, تو آپ لوگ امید کرتا ہوں کہ اب یہ دو لیکچر کے بعد یہ تھرڈ لیکچر ہے ہمارا آج کا, تو دو لیکچر میں آپ لوگوں کو یہ ٹیبل کلیئر ہو گیا ہوگا کہ کس طرح ہمیں کیا سبسٹیٹیوٹ کرنا ہے, کیا سپوز کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اور جو فارمولا ہم یوز کریں گے اس ایکسرسائز میں کہ سائن اسکوائر تھیٹا ہمارا برابر ہوتا ہے 1 مائنس کاس 2 تھیٹا ڈیوائڈ بائی 2 کے, اسی طرح ہمارا کاس اسکوائر تھیٹا برابر ہوتا ہے 1 پلس کاس 2 تھیٹا ڈیوائڈ بائی 2 کے. اسی طرح اسی فارمولا سے ہم نے لاسٹ فارمولا بنایا ہے کہ ہم جانتے ہیں کاس اسکوائر تھیٹا ہمارا برابر ہوتا ہے 1 پلس کاس 2 تھیٹا ڈیوائڈ بائی 2 کے. تو ہم جانتے ہیں یہ سب کیا کہلاتا ہے, ٹرگنومیٹرک آئیڈینٹیٹیز. تو ہم اینگل میں چینج لا سکتے ہیں, تو آگے چل کر ہمیں 2 تھیٹا چاہیے ہوگا اینگل میں, تو اس لیے ہم کیا کریں گے جہاں پر تھیٹا ہے وہاں سے ہم 2 سے ملٹیپلائی کر دیں گے, تو ہمارے پاس کیا بن جائے گا, کاس اسکوائر 2 تھیٹا برابر ہوگا 1 پلس کاس 4 تھیٹا ڈیوائڈ بائی 2 کے. ٹھیک ہے, تو اسی طرح ہم کیا کریں گے جب بھی ہم ملٹیپلائی کرواتے ہیں یا چینج لاتے ہیں ٹرگنومیٹرک آئیڈینٹیٹیز میں, تو جس ہم اینگل میں ملٹیپلائی کریں گے. کوسچن نمبر 7 ہمارے پاس جو لمٹ گیون ہے وہ 0 اور اے, اور جو کوسچن ہے ہمارا ایکس اسکوائر پلس اے اسکوائر کی پاور 3/2. تو سب سے پہلے میں نے آپ لوگ بتایا تھا کہ ہمارے پاس بٹوین میں ایکس اسکوائر پلس اے اسکوائر ہے, تو یہ میں کو بتایا تھا کہ جب پلس سائن ہوتا ہے تو ہم لیٹ کرتے ہیں کہ لیٹ ایکس از اکول ٹو اے ٹین تھیٹا. چونکہ ہمارا کانسٹنٹ اے کے ہی برابر ہے اس لیے اسے ہم اے ہی رہنے دیں گے, یعنی کہ ایکس از اکول ٹو اے ٹین تھیٹا. اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب کبھی بھی ہم ویریبل چینج کرتے ہیں, کیونکہ ہم ویریبل ایکس سے تھیٹا میں آ رہے ہیں, تو پھر ہم لازمی ہر ایک چیز کو چینج کریں گے, یعنی کہ ہم ڈی ایکس کو بھی چینج کریں گے, ڈی ایکس کو بھی ہم ڈی تھیٹا کے فارم میں لکھیں گے, اور اپنے لمٹ کو بھی ہم کیا کریں گے چینج کریں گے, کہ یہ ایکس کی ویلیو ہمیں یہاں پر کیا کرنا ہوگا, تھیٹا کی ویلیو فائنڈ کرنی ہوگی. تو ہم یہاں پر کیا کریں گے, سب سے پہلے ڈی ایکس کو چینج کرنے کے لیے ہم جانتے ہیں کہ اس کا ہم ڈیریویٹو لیتے ہیں, تو ڈی ایکس بائی ڈی تھیٹا از اکول ٹو اے ڈی بائی ڈی تھیٹا از اکول ملٹیپلائی بائی ٹین تھیٹا, یعنی کہ ہمیں ٹین کا ڈیریویٹو لینا ہے, اور ہم جانتے ہیں ٹین کا ڈیریویٹو ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, سیک اسکوائر. تو اس طرح ڈی ایکس بائی ڈی تھیٹا ہمارا کس کے برابر ہوگا, اے سیک اسکوائر تھیٹا کے. اب تھیٹا ڈیوائڈ میں جب اس کو آپ رائٹ سائڈ پر لے کے جاؤ گے تو یہ ہمارے پاس کیا بن جائے گا, ڈی ایکس از اکول ٹو اے سیک اسکوائر تھیٹا ڈی تھیٹا. اس طرح ہم نے کیا کیا, ڈی ایکس کی ویلیو فائنڈ کے لیے ڈی ایکس ہمارا کس کے برابر ہے, اے سیک اسکوائر تھیٹا ملٹیپلائی بائی ڈی تھیٹا. اب ہم لمٹ کی ویلیو فائنڈ کریں گے, سو 4 ایکس از اکول ٹو 0, پہلا ہمارا لمٹ کیا ہے 0 ہے, تو ہم کیا لیں گے ایکس از اکول ٹو 0, تو ہمارے پاس اے ٹین تھیٹا کس کے برابر ہو جائے گا, 0 کی, کیونکہ ہمارا ایکس برابر تھا اے ٹین تھیٹا کے. تو اے ملٹیپلائی میں جب رائٹ سائڈ پہ جائے گا یہ, تو کیا بن جائے گا, ڈیوائڈ میں, یعنی کہ ٹین تھیٹا ہمارا کس کے برابر ہوگا, 0 کے. اس طرح ہم تھیٹا کس کے برابر ہوگا, ہمارا ٹین انورس 0, اور ہم جانتے ہیں کہ ٹین انورس 0 ہمارا کس کے برابر ہوتا ہے, 0, کیونکہ 0 اینگل پر ٹین ہمارا 0 کے برابر ہوتا ہے, اس لیے ٹین انورس 0 ہمارا کس کے برابر ہوگا, 0 کے. نیکسٹ لمٹ ہمارے پاس کیا ہے, فور ایکس از اکول ٹو اے, چونکہ تو اس طرح ہمارے پاس اے ٹین تھیٹا کس کے برابر ہوگا, اے سے, تو اے کو اے سے ہم کینسل کر سکتے ہیں, تو ہمارے پاس ٹین تھیٹا کس کے برابر ہوگا, 1 کے. جب ٹین کو آپ رائٹ سائڈ پر لے کے جاؤ گے تو یہ ہمارے پاس کیا بن جائے گا, ٹین انورس 1, اور ہم جانتے ہیں 1 کس اینگل پر آتا ہے, ٹین 45 ہمارا کس کے برابر ہوتا ہے, 1 کے. تو ٹین انورس 1 ہمارا کس کے برابر ہوگا, 1 کے, جو کہ میں نے آپ کو فرسٹ
स्लाइड में, सेकंड स्लाइड में सॉरी, आपको टेबल में ही बताया है कि इस तरह हमारा थीटा किसके बराबर हो जाएगा, पाई बाय फोर के। तो इस तरह हमने क्या किया, लिमिट की वैल्यू फाइंड कर ली। अब हम सब्स्टिट्यूट करेंगे, तो नाउ चूंकि हमारा डी एक्स किसके बराबर है, ए सेक स्क्वायर थीटा डी थीटा, जीरो लिमिट तो हमारा जीरो रहेगा, लेकिन ए जो लिमिट था उसकी जगह हम क्या पुट कर देंगे, पाई बाय फोर। और हमारा एक्स स्क्वायर था, तो हमारा एक्स बराबर है ए टेन थीटा का स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर। अब हमें दिख रहा है डिनोमिनेटर में, चूंकि हमारा अब जब ए टेन थीटा का स्क्वायर हम ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, ए का स्क्वायर हो जाएगा, और टेन थीटा का स्क्वायर हमारे पास क्या होगा, टेन स्क्वायर थीटा। अब हमें दिख रहा है दोनों टर्म में ए स्क्वायर कॉमन है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर कॉमन निकालेंगे। जब ए स्क्वायर हम कॉमन निकालेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन की पावर थ्री बाय टू। नेक्स्ट हमारे पास जब ये ए को हम इस पावर से सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये टू और ये टू हमारा क्या होगा, कैंसिल, जस्ट क्या बच जाएगा, ए की पावर थ्री, और ब्रैकेट में हमारे पास क्या रहेगा, टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन की होल पावर थ्री अपॉन टू। अब हम जानते हैं टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन हमारा किसके बराबर होता है, सेक स्क्वायर के। तो टेन स्क्वायर थीटा प्लस वन की जगह हम क्या करेंगे, सेक स्क्वायर थीटा लिख देंगे, और इस ए से जब क्यूब को हम कैंसिल करेंगे तो ए स्क्वायर बच जाएगा, तो इस कॉन्स्टेंट को हम बाहर लिख लेंगे, यानी कि वन अपॉन ए स्क्वायर, डन है। उसके बाद हमें दिख रहा है कि इस स्क्वायर से इस स्क्वायर को हम कैंसिल कर सकते हैं, तो जस्ट हमारे पास क्या बच जाएगा, सेक क्यूब थीटा, और ऊपर हमारे पास सेक स्क्वायर है, डिनोमिनेटर में हमारे पास सेक क्यूब थीटा है, जब इसे हम कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, वन अपॉन सेक थीटा, ठीक है। और वन अपॉन सेक थीटा हमारे पास किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के। ये हम बेसिक जानते हैं कि वन अपॉन सेक हमारा बराबर होता है कॉस थीटा के। इस तरह जब हम कॉस का इंटीग्रेशन लेंगे तो हम जानते हैं कॉस का इंटीग्रेशन हमारे पास क्या होता है, साइन, और लिमिट को हम वैसे लिख देंगे, यानी कि हमारा लिमिट क्या है, जीरो है, और एक लिमिट हमारा क्या है, पाई बाय फोर है। तो अब हम क्या करेंगे, लिमिट को अप्लाई करेंगे। हम जानते हैं लिमिट को अप्लाई करने के लिए पहले हम अपर लिमिट पुट करते हैं, फिर हम लोअर लिमिट पुट करते हैं। तो पहले हम क्या लिखेंगे, साइन पाई बाय फोर माइनस साइन जीरो। तो वी नो डैट साइन पाई बाय फोर हमारा किसके बराबर होता है, वन अपॉन स्क्वायर रूट ऑफ टू। इसके लिए मैंने टेबल लिखा है, मतलब साइन 45। तो साइन 45 हमारा किसके बराबर होता है, वन अपॉन स्क्वायर ऑफ टू के, और साइन जीरो हमारा किसके बराबर होता है, जीरो के। तो जिस हम सिम्प्लीफाई करेंगे इसको तो ये हमारे पास क्या बच जाएगा, वन अपॉन ए स्क्वायर स्क्वायर रूट ऑफ टू। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 10 है। यहाँ पर लिमिट जो हमारे पास गिवन है वो जीरो और स्क्वायर रूट फाइव, और जो क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर स्क्वायर रूट ऑफ फाइव माइनस एक्स स्क्वायर इंटू डी एक्स। सॉल्यूशन एक बार हम सवाल कॉपी करेंगे, और हम जानते हैं अब हमारे पास जो है फाइव है, तो फाइव को हम स्क्वायर तो बना नहीं सकते क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। जब कोई नंबर परफेक्ट स्क्वायर नहीं होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट लगाएंगे, और फिर हम क्या लगा देंगे, स्क्वायर। तो हम जानते हैं स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल होता है, तो उसका मतलब कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और जब फर्क नहीं पड़ेगा तो इस तरह हम लिख सकते हैं। तो जब कभी भी नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा तो उसको हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट लगा के हम क्या लेंगे, स्क्वायर। अब चूंकि बिटवीन में माइनस साइन है और कॉन्स्टेंट पहले है, तो इसके लिए आपको बताया था कि जब बिटवीन में माइनस साइन हो और कॉन्स्टेंट पहले होगा तो हम लेट करेंगे एक्स इज इक्वल टू ए साइन थीटा। और जो यहाँ पर हमारा ए है वो किसके बराबर होगा, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव के। तो ए की जगह हम क्या लिख देंगे, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में भी बताया कि जब कभी भी हम वेरिएबल चेंज करेंगे तो हम सब कुछ को चेंज करेंगे, यानी कि हम डी एक्स को भी चेंज करेंगे और हम लिमिट को भी चेंज करेंगे। तो डी एक्स को चेंज करने के लिए हम क्या लेते हैं, डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू थीटा। तो डी एक्स बाय डी थीटा इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ फाइव डी बाय डी थीटा मल्टीप्लाई बाय साइन थीटा। अब हम जानते हैं साइन का जो डेरिवेटिव हमारे पास होता है वो क्या होता है, कॉस थीटा। तो इस तरह डी एक्स बाय डी थीटा हमारे पास किसके बराबर होगा, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव मल्टीप्लाई बाय कॉस थीटा डी थीटा मल्टीप्लाई में। जब इसको आप राइट साइड पर लेके जाओगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में। तो डी एक्स हमारा बराबर होगा स्क्वायर रूट ऑफ फाइव कॉस थीटा मल्टीप्लाई बाय डी थीटा। अब हम लिमिट की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो फोर एक्स इज इक्वल टू जीरो, जो फर्स्ट लिमिट हमारे पास लोअर लिमिट वो क्या है, जीरो है। तो उसका मतलब क्या होगा कि स्क्वायर रूट ऑफ फाइव साइन थीटा इज इक्वल टू किसके बराबर होगा, जीरो के। स्क्वायर रूट ऑफ फाइव जब जीरो से डिवाइड होगा तो ये हमारे पास क्या बच जाएगा, साइन थीटा इज इक्वल टू जीरो, जो हम बोथ साइड साइन इनवर्स लेंगे। तो हमारे पास थीटा किसके बराबर होगा, साइन इनवर्स जीरो। हम जानते हैं कि साइन जीरो हमारा बराबर होता है जीरो के, तो इसलिए साइन इनवर्स जीरो भी हमारा किसके बराबर होगा, जीरो के। नेक्स्ट जो लिमिट है हमारे पास वो क्या है, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। तो
तो इसका मतलब क्या है कि स्क्वायर रूट ऑफ 5 साइन थीटा इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ 5। स्क्वायर रूट ऑफ 5 से स्क्वायर रूट ऑफ 5 को हम कैंसिल कर सकते हैं, तो साइन थीटा हमारा किसके बराबर होगा 1 के। जो हम साइन को राइट साइड पर लेके जाएंगे तो क्या बन जाएगा, साइन इनवर्स 1। अब हमें ये देखना है किस एंगल पर साइन हमारा 1 के बराबर होता है, तो हम जानते हैं 90 डिग्री पर साइन हमारा किसके बराबर होता है 1 के, तो इसलिए साइन इनवर्स 1 हमारा किसके बराबर होगा 90 के। 90 मीन्स पाई बाय 2। इस तरह हमने लिमिट की वैल्यू फाइंड कर ली और डीएक्स की वैल्यू भी। अब हम क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट करेंगे। तो नाउ हमारे पास क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर था तो ये क्या बन जाएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 5 साइन थीटा का स्क्वायर। 0 का लिमिट तो 0 ही है और जो स्क्वायर रूट ऑफ 5 का लिमिट है वो हमारा क्या, पाई बाय 2। सिमिलरली स्क्वायर रूट ऑफ 5 को हम ऐसे लिखेंगे, और हमारा एक्स स्क्वायर था तो एक्स हमारा बराबर है स्क्वायर रूट ऑफ 5 साइन थीटा का स्क्वायर बन जाएगा, और हमारा डी एक्स बराबर हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ 5 कॉस थीटा डी थीटा। और जो इसका हम स्क्वायर ओपन करेंगे तो स्क्वायर रूट 5 से स्क्वायर कैंसिल होगा, जिसके क्या बच जाएगा 5, और साइन स्क्वायर थीटा हमारा लिखाएगा। इसी तरह स्क्वायर से स्क्वायर रूट को हम कैंसिल करेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, 5। सिमिलरली स्क्वायर रूट ऑफ 5 से स्क्वायर हमारा रूट क्या होगा, कैंसिल, तो क्या बच जाएगा, 5। और साइन थीटा का स्क्वायर हमारे पास क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा, और साथ में हम स्क्वायर रूट ऑफ 5 कॉस थीटा डी थीटा को हम वैसे ही लिख देंगे। तो इस तरह हमें दिख रहा है कि इसके अंदर हमारे पास स्क्वायर रूट में 5 कॉमन है, तो हम 5 कॉमन निकालेंगे, और ये 5 और स्क्वायर रूट ऑफ 5 को हम चूंकि कॉन्स्टेंट है तो उसको हम इंटीग्रल के बाहर ले जाएंगे। फिर हम जानते जब 5 कॉमन आएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा। वी नो डैट 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा किसके बराबर होता है, कॉस स्क्वायर थीटा के। स्क्वायर से स्क्वायर रूट को हम क्या करेंगे, कैंसिल। इसी तरह ये जो 5 है स्क्वायर रूट में ही रहेगा, तो ये भी क्या होगा, इंटीग्रल के बाहर आ जाएगा। तो अब हम क्या कर सकते हैं कि वी नो डैट 5 तो हमारा वैसे ही रहेगा। ये हमने बेसिक पढ़ा था कि अगर दो स्क्वायर रूट मल्टीप्लाई हो और दोनों का बेस क्या हो, सेम हो, तो इसको आप दो तरीके से कर सकते हो। बेस सेम पावर एड स्क्वायर बनेगा, स्क्वायर रूट से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। या हम जानते हैं कि जब दो स्क्वायर रूट मल्टीप्लाई हो और उसका बेस सेम हो तो हम स्क्वायर रूट को कैंसिल करते हैं, तो हमारे पास जस्ट क्या बच जाएगा, 5। और रिमेनिंग हमारे पास स्क्वायर से जब हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट को कैंसिल करेंगे, तो साइन स्क्वायर थीटा मल्टीप्लाई बाय कॉस थीटा मल्टीप्लाई बाय कॉस थीटा। तो कॉस का बेस सेम है, दोस्तों हम क्या कर सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा। ये मैंने आप लोगों को 6.3 बताया था कि जब हमारे पास इवन पावर होगा, यानी कि साइन स्क्वायर थीटा मल्टीप्लाई बाय कॉस स्क्वायर थीटा दोनों ही में क्या है, इवन पावर है, तो इवन पावर के लिए हम क्या करेंगे, डबल एंगल फार्मूला। तो डबल एंगल फार्मूला से हम जानते हैं, जैसे मैंने आपको फार्मूला बताया था कि साइन स्क्वायर थीटा हमारा बराबर होता है 1 माइनस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2 के, और कॉस स्क्वायर थीटा हमारा किसका बराबर होता है, 1 प्लस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2 के। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 6.3 क्वेश्चन नंबर 5 में बताया था इस टाइप का काम। तो हम क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट कर देंगे, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 25 0 पाई बाई 2, यानी कि 1 माइनस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2। सिमिलरली 1 प्लस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2, तो 2 मल्टीप्लाई 2 हमारा क्या बनेगा, 4। और ऊपर हम फार्मूला यूज़ करेंगे ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर वाला फार्मूला, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, 1 माइनस कॉस 2 थीटा मल्टीप्लाई बाय 1 प्लस कॉस थीटा। इस 2 मल्टीप्लाई 2 4 को हम क्या करेंगे, इंटीग्रल के बाहर लिख देंगे। अब जो हम फार्मूला यूज़ करेंगे यहाँ पर, तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, 1 माइनस कॉस स्क्वायर 2 थीटा डी थीटा। अब इस दोनों टर्म पर मैं क्या करूँगा, अलग अलग इंटीग्रल को अप्लाई करूँगा, तो हमारे पास, और इसके लिए हम जानते हैं कि कॉस स्क्वायर 2 थीटा, जैसे मैंने आपको पीछे बताया था कि कॉस स्क्वायर थीटा हमारा बराबर होता है 1 प्लस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2 के। और फार्मूला पढ़ाते वक्त मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे पास कॉस स्क्वायर थीटा बराबर होता है 1 प्लस कॉस 2 थीटा डिवाइड बाई 2, तो हम क्या करेंगे, हमें 2 थीटा चाहिए, तो इसलिए हम एंगल में 2 से मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो उस तरह हमारा क्या बन जाएगा, कॉस स्क्वायर 2 थीटा बराबर होगा हमारा 1 प्लस कॉस 4 थीटा डिवाइड बाई 2 के। तो इस तरह हमारे पास क्या होगा कि 1 माइनस 1 प्लस कॉस 4 थीटा डिवाइड बाय 2। अब हम जानते हैं इस दोनों टर्म को हम क्या करेंगे, एलसीएम ब्रेक कर देंगे, तो 1 प्लस कॉस 4 थीटा डिवाइड बाय 2 हमारा किसके बराबर होगा, 1 अपॉइंट 2 प्लस कॉस 4 थीटा डिवाइड बाय 2 के। और जब 1 में से 1 माइनस 1 अपॉइंट 2 करोगे, जब इसका आप एलसीएम लोगे, तो 1 में से जब हाफ को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, हाफ, यानी कि 1 अपॉइंट 2 प्लस कॉस 4 थीटा डिवाइड बाय 2 के। नेक्स्ट हमारे पास, चूंकि हम जानते हैं कॉस 4 थीटा है, फार्मूला यूज करने के लिए हमारे पास एंगल का डेरिवेटिव सामने मौजूद होना चाहिए, तो इसलिए हम क्या करते हैं, हम
फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करवाएंगे तो 1/2 जब फोर से डिवाइड करवाएंगे तो 1/8 बन जाएगा। और इस फोर को हम क्या करेंगे, सामने लिख देंगे, यानी कि हम जानते हैं जब कभी भी इंटीग्रल लेना होता है हमें तो एंगल का डेरिवेटिव सामने मौजूद होना चाहिए, इसलिए यहाँ पर हम क्या लिखेंगे फोर को। अब हमारे पास एंगल का डेरिवेटिव सामने मौजूद है तो 1/2 हमारा कॉन्स्टेंट था तो 1/2 तो वैसे ही रहेगा, और हम जानते हैं कॉन्स्टेंट का जो इंटीग्रेशन हमारे पास क्या होता है वो वेरिएबल होता है, यानी कि विथ रिस्पेक्ट टू थीटा हमारे पास ये क्या आएगा, थीटा आएगा। और सिमिलरली 1/8 तो हमारा वैसे ही रहेगा, एंगल का डेरिवेटिव सामने मौजूद है तो हम जानते हैं कॉस का इंटीग्रेशन हमारे पास क्या होता है, साइन। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिमिट को लिख देंगे 0 और पाई बाय 2। यहाँ पर मैं लिखना भूल गया, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, लिमिट को लिख दोगे 0 और पाई बाय 2। तो इस तरह हमारे पास क्या बनेगा, अब हम सिम्प्लीफाई करेंगे, पहले हम अपर लिमिट को पुट करेंगे, यानी कि स्ट्रम में हम क्या करेंगे, पहले पाई बाय 4 पुट कर देंगे, फिर माइनस, फिर हम क्या पुट कर देंगे 0, और फिर हम सिम्प्लीफाई करेंगे। तो सिम्प्लीफाई करने के बाद हमारे पास क्या बनेगा, पाई बाय 4 प्लस 1/2 साइन 2 पाई, 4 2 हम कैंसिल करेंगे, सिमिलरली 1/2 मल्टीप्लाई 0 0 जाएगा, सिमिलरली 1/2 साइन 4 मल्टीप्लाई 0 ये भी हमारे पास क्या बन जाएगा, 0। तो 0 प्लस हम जानते हैं साइन 0 हमारा किसके बराबर होता है, 0 के, तो 0 मल्टीप्लाई 1/8 ये भी हमारा क्या होगा, 0 हो जाएगा, और साइन 2 पाई भी हमारा क्या होता है, 0, तो ये भी हमारा क्या बन जाएगा, 0। तो सिम्प्लीफाई के बाद जस्ट हमारे पास क्या बन जाएगा, पाई बाय 4, और जब इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करवाएंगे तो 25 मल्टीप्लाई 125 पाई और 4 मल्टीप्लाई 4 16। तो इस तरह 25 पाई अपॉन 16 ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट्स में, इंशाल्लाह मैं आपके हर क्वेश्चन का जवाब दूंगा। अब वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। बाकी जो रिमेनिंग क्वेश्चन नंबर 1 में 10 पार्ट थे तो 10 पार्ट में से मैंने आप लोगों को 6 क्वेश्चन करवाया है। अब जो रिमेनिंग 4 क्वेश्चन है वो आपका होमवर्क है, आप होमवर्क बनाएं। अगर आपको कोई इश्यू है तो आप मुझसे पिक्चर के थ्रू या फिर आप यूट्यूब में कमेंट्स में आप मुझसे वो सवाल पूछ लें, मैं इंशाल्लाह मैं आपको उसका जवाब दूंगा। उम्मीद करता हूँ कि अच्छा लगता है आपको समझ में आया होगा। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।